वेलकम टू माय व्लॉग। होप यू कि आप सब ठीक ठाक होंगे। हम दो जो पैरेट है वो बेचने लगे हैं, दो पैरेट बेचने लगे हैं। और ये देख सकते हैं कि बर्ड्स ने चिप्स भी निकाल दिए हैं। ये देखें, ये ग्रीन तोती ने और येलो मेल था उसके, और हम उतने मर गया? नहीं गिर गया था। जो छोटा चिप्स था वो गिर गया था। बैन थोड़ा ऐसे करो, टेढ़ा करके बनाओ। हम पकड़ने लगे हैं दो पैरेट। एक आ गया, ये देख सकते हैं। इसको डालते हैं पॉकेट में, शलवार की पॉकेट में। आज की व्लॉग बहुत ही मज़े वाली है, तो आप ज़रूर, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम बर्ड के हवाले से वीडियो व्लॉग बनाते हैं, तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ओके करो। मैं हाले नहीं, अब मैं थक गया, मेरे को फंड नहीं देना है। एक वो सही है, सारा जो देख सकते हैं दोस्तों, दो पकड़े गए हैं और ये काटते बहुत हैं। ये देख सकते हैं, तो इसको भी पॉकेट में डाल लेते हैं। चलो चल इसके अंदर चलो। चाला को कर की क्या नहीं, मैं बंद कर। दो पैकेट लेके इतने अभी इसलिए डाले हैं। बजरी है, बजरी हाँ बजरी। ये लेके जा रहा है। किसको देने हैं भाई? वो भैया शॉप है उसकी, इसको देना। अच्छा, उसको परचून की उसकी दुकान है। परचून की उसकी दुकान है, उसको ये दो बजरी पैकेट देने हैं। ये देख सकते हैं, ये इस भाई की शॉप है और इसको देना है इस भाई को दे। करो राब्ता शाब्ता। ये हम इसको छोड़ेंगे। ये जी नहीं चल। अब देखो दोस्तों, एक ये गया और दूसरा पॉकेट से निकालने लगे। ये वो जो सामने भाई खड़ा उसको दे रहे हैं हम, दो पैरेट दे रही है। इस भाई की शॉप है, ये देख सकते हैं। अगर किसी भी चीज़ का फायदा चाहिए तो आप ले सकते हैं। कौन सी चीज़ नहीं मिलती? तो अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस करें, ताकि हमारी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले। ओके, बाय बाय।